ये है कटिहार का दृश्य। बस कुछ मिनट बारिश नहीं हुई कि सड़कों पे लबालब भरा बारिश की पानी। आप देख सकते हैं महज कुछ मिनट की बारिश ने ये हाल कर दिया है कटिहार की। अभी आप अनुमान लगा सकते हैं वहीं अगर दिन भर बारिश होगी तो कटिहार की क्या स्थिति होगी। हमारे साथ जुड़े हुए हैं फुरकान अहमद। अभी हम मुआयना कर रहे हैं कटिहार क्षेत्र का और वहीं पे आपको दिखा रहे हैं ये कुछ मिनटों की बारिश ने पूरे कटिहार को जलमग्न कर दिया है। ऐसे अपडेट के लिए जुड़े हमारे कोसी न्यूज़ से और इस वीडियो को आगे शेयर करें। हो गया।